हेलो एवरीवन, वेलकम टू सियाज इंटरनेशनल। आज हम लेकर आए हैं लैपटॉप जो कि Asus का गेमिंग है। इस लैपटॉप पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बट वी आर गोइंग टू डेमोन्स्ट्रेट फॉर यू सो दैट आपको पता होना चाहिए इस लैपटॉप में हम कौन सी चीज़ें और अपग्रेड कर सकते हैं। तो मैंने इसके स्क्रूज पूरे डिसेबल कर दिए हैं। लेट अस ओपन इट। हियर वी गो। ये लैपटॉप के फैंस हैं दो हीट से। देर आर टू रैम स्लॉट्स, एक में इंसर्टेड है, एक में इंसर्ट कर सकते हैं। एंड इसमें SSD का सिंगल स्लॉट है। ये वाईफाई डिवाइस है। ये इसकी स्पीकर्स असेंबल्ड है। ये बैटरी एंड इवन दो हार्ड ड्राइव का भी इसमें सडनली स्पेस दिया हुआ है। इट मीन्स इसमें हम हार्ड ड्राइव एक्सपैंड कर सकते हैं, SSD एक्सपैंड कर सकते हैं एंड रैम भी इसमें एक्सपैंड कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर चैनल।